नमस्कार, मैं हूं प्रशांत सिंह चौहान और आप देख रहे हैं अलार्म इंडिया न्यूज। चौधरी अवधपाल सिंह यादव पूर्व कैबिनेट मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार का 60वां जन्मदिन जिला एटा की तहसील अलीगंज स्थित कस्बा के LTC फार्म हाउस में धूमधाम से मनाया गया, जहां पर उनके समर्थकों ने सामूहिक रूप से पूर्व मंत्री के साथ केक काटकर उन्हें 51 किलो की माला पहनाकर सम्मानित किया। वहीं उनके हजारों अन्य समर्थकों ने भी फूल मालाओं से लादकर तथा गिफ्ट प्रदान करते हुए उनका भव्य स्वागत किया। कार्यक्रम के इस मौके पर पूर्व मंत्री के चहेतों ने इलाका भर के पात्र व्यक्तियों को भीषण सर्दी के प्रकोप से बचाने के लिए हजारों कंबल वितरित कर जनहित के इस परोपकार को मील का पत्थर साबित कर दिया। तत्पश्चात पूर्व मंत्री के एटा आगरा रोड स्थित आवास पर भी केक काटकर शुभचिंतकों ने उन्हें 51 किलो की माला पहनाई। इस दौरान पूर्व मंत्री के साथ डॉक्टर ब्रजेश यादव उद्योगपति भी प्रमुख रूप से मौजूद रहे। जन्मदिन के शुभ अवसर पर पूर्व विधायक सिंह यादव, अलार्म इंडिया न्यूज के प्रधान संपादक बिशनपाल सिंह चौहान आज बहुत से लोगों द्वारा पूर्व मंत्री का माल्यार्पण कर उनका स्वागत कर जन्मदिन की शुभकामनाएं दी। कार्यक्रम का मंच संचालन पूर्व मंत्री अवधपाल सिंह यादव के छोटे भाई रामविलास यादव द्वारा किया गया। मंत्री जी, आज आपने अपने जीवन के 59 बसंत की विजय पताका फहराकर 60वें वर्ष में प्रवेश किया है। मैं देख रहा हूं कि आपके सामने ये तमाम ज़रूरतमंद लोग बैठे हुए हैं, यहाँ वस्त्र वितरण किए जा रहे हैं। क्या उद्देश्य है? आप क्या संदेश देना चाहते हैं जनता को अपने 60वें जीवन की 60वें वर्ष के प्रवेश में? देखिए, जन्मदिन जो है हमारे जो है सहयोगियों ने और परिजनों ने जो है इस कार्यक्रम को रखा है, जिनमें प्रमुख रूप से डॉक्टर ब्रजेश यादव, सचिन पांडे, रामविलास यादव, रणजीत यादव, वीरपाल सिंह यादव, पप्पू प्रधान, संपूर्णानंद पांडे, देवेंद्र सिंह चौहान, तमाम लोगों ने जो है इस कार्यक्रम को रखा है। और इन्हीं लोगों ने जो है लगभग 1000 कंबल वितरण का लक्ष्य रखा है। तो हम अगर क्षेत्र के लोगों को जो है बहुत सेवा नहीं कर सकते, तो कम से कम गरीबों को इस समय जो है एक कंबल तो सांत्वना के रूप में दे ही सकते हैं। इसलिए जो है ये आज का कार्यक्रम इन लोगों ने रखा है। पिछले वर्ष भी हम आप तक पहुंचे थे आपके जन्मदिन की बेला पर जी, और अब हम आए हैं। हम ये देख रहे हैं कि पिछले वाले कार्यक्रम से इस समय जो जनता आपके यहाँ पर आपका दर्शन करने के लिए, आपको वस्त्र वितरण में शामिल होने के लिए दोगुनी तादाद में आई है। इतना क्रेज आपके साथ बढ़ा हुआ है। आप क्या मानते हैं, जनता आप पर कितना विश्वास करती है? जनता ने हम पे हमेशा विश्वास किया है। ये बात अलग है कि कभी जनता का वोट ज़्यादा होता है लेकिन पार्टी का वोट घट जाता है, तो उस स्थिति में कभी कभी स्थितियां बदल जाती हैं। इस बार जो है जनता ने काफ़ी मेहनत की, लेकिन चुनाव में हम विजय नहीं पाए। लेकिन जनता का विश्वास आज भी हमारे साथ है और जनता हमें जो है अगला लोकसभा का चुनाव भी फर्रुखाबाद से जो है लड़ते हुए देखना चाहती है। और जनता में आज बहुत उत्साह था। जनता हमारे साथ महसूस करते हैं कि आगामी चुनाव में जब आप चुनाव लड़ेंगे जी, तो भारी तादाद में जनता आपका सहयोग करेगी? सुनिश्चित तौर पे भारी तादाद में जनता हमारा सहयोग करेगी, ये हमें पूर्ण विश्वास है। और इसी जनता ने हमको जो है उप ब्लॉक प्रमुख बनाया, ब्लॉक प्रमुख बनाया, 3 बार MLA बनाया, 1 बार MLC बनाया। इसी क्षेत्र की जनता ने बनाया। राजनीति स्तर पर जनता का मन आपको लेकर के बदल रहा है जी, आपके विश्वास बढ़ रहा है लोगों में? जी जी जी, बिल्कुल सही है। अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अलार्म इंडिया न्यूज़ को और देश व दुनिया से जुड़ी खबरों को पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।